हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम इस छोटे से एम्पलीफायर को रिपेयर करने वाले हैं। इसमें क्या दिक्कत है इसके बारे में जानने वाले हैं। वीडियो पर बने रहें, जानकारी पूरी डिटेल के साथ दिखाया जाएगा। सबसे पहले हम बता दें, इसमें पावर सप्लाई देने पर यह छोटा सा एम्पलीफायर आवाज़ दे रहा है, लेकिन बहुत हल्का हल्का आवाज़ आ रहा है इस एम्पलीफायर से। अब हम इसको चेक करेंगे इसमें क्या दिक्कत है। वीडियो पर बने रहें, वीडियो को पूरा देखें। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। इस एम्पलीफायर को खोलने पर हमको एक कैपेसिटर फटा हुआ मिला, जिसका वैल्यू 2200 यूएफ और 25 वोल्ट का था, जिसके स्थान पर हम 4700 यूएफ और 25 वोल्ट इस तरह से वीडियो में दिखा रहे हैं। हम 4700 माइक्रोफैरड और 25 वोल्ट का है, जो कि पुराने वाले कैपेसिटर के स्थान पर लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। इसको हम इस एम्पलीफायर में लगा के और इसको चला के भी दिखाएंगे। वीडियो पर बने रहें। प्लस को प्लस के स्थान पर और माइनस को माइनस के स्थान पर इस तरह से हमने लगा लिया है इस कैपेसिटर को। इस कैपेसिटर में प्लस माइनस होता है, जो कि हमको बहुत ही ध्यान देना होता है। इस तरह से हमने पुराने वाले कैपेसिटर के स्थान पर लगा लिया है, जिसका पुराने वाले कैपेसिटर का वैल्यू इस तरह से कैपेसिटर छोटा था, जिसका वैल्यू हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से फटा हुआ था, जिसका वैल्यू 2200 माइक्रोफैरड और 25 वोल्ट का था। इस तरह से हमने उसके स्थान पर एक नया कैपेसिटर लगा लिया है। अब हम इसको टेस्ट करके दिखाएंगे। यहाँ पर हमने इसको पावर से कनेक्ट कर लिया है 12 वोल्ट, और इसके स्पीकर वाले वायर से दो साउंड को कनेक्ट कर लिया है, और हम इसको मोबाइल से बीटी के द्वारा कनेक्ट कर लिया है। अब इसको टेस्ट करने वाले हैं इस तरह से। ये देखिए, इसलिए यहाँ पर हमने ज़्यादा समय तक म्यूजिक को नहीं चलाया, क्योंकि कॉपीराइट क्लेम आने का खतरा बना रहता है। इसी वजह से हमने म्यूजिक को ज़्यादा ऑन करके नहीं दिखाया है इसी वीडियो में। इसी तरह अच्छी अच्छी जानकारी पाने के लिए मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ।